नमस्कार दोस्तों, मैं विकास मंगल यूट्यूब चैनल के माध्यम से आज आपको कफ से संबंधित जो बीमारी है, हमको कफ को किस प्रकार पतला करके निकाल सकते हैं, हम कौन सी औषधि है जो कफ को पतला करके आसानी से निकाल दें और हमको आराम आ जाए। क्योंकि अक्सर ये देखा गया है कि जो कफ की बीमारी है, जिनके कफ अंदर चिपक जाया करता है, ये कफ है जो कच्चा कफ है, वाइट कलर का जो कफ बनता है, उसको निकालने में बहुत तकलीफ़ होती है लोगों को। और ये अक्सर देखता हूँ मैं कि श्वास के रोगी जो हैं वो हमेशा बेचैन रहते हैं इस बीमारी को लेकर के कि कफ कैसे बाहर निकले और कफ को कैसे बाहर निकाला जाए। यदि गले में कफ रहेगा तो हम श्वास लेने में हमको तकलीफ़ होगी, हमारे फेफड़ों में श्वास जब हम लेते हैं तो बड़ी तेज तेज श्वास चलती है, दिक्कत आती है। उस चिपके हुए कफ को निकालने के लिए हमको क्या करना चाहिए, और यही सिम्टम्स जो है निमोनिया में देखे गए हैं। आप देखिए, छोटा बच्चा होता है, यदि इसको कफ भरा जाता है बॉडी के अंदर तो उसको नेबुलाइजर लगाना पड़ता है कफ बाहर निकालने के लिए। ठीक है, इस कफ के कारण निमोनिया हो जाता है, बहुतों को सर्दी बैठ जाती है। तो उस कफ को हम कैसे बाहर निकालें, चाहे वो पका हुआ कफ हो चाहे कच्चा हो, कफ नहीं निकल रहा हो, गले में चिपक रहा हो, हम कितनी बार गले में से छाती में से कफ खींचने की कोशिश करते हैं तो कफ बाहर नहीं निकल पाता। आइए उसके लिए आपको चिकित्सा बताता हूँ, बड़ा सरल उपचार बताऊंगा। 2 ऐसे उपचार जो आपके कफ को बिल्कुल पतला करके बाहर निकाल देंगे और आपको कोई समस्या नहीं उठाना पड़ेगी, आसानी से कफ बाहर आ जाएगा। तो पहला जो उपचार है वो है हमारी फिटकरी। फिटकरी हर जगह पाई जाती है, हर किराने की दुकान पर आसानी से मिलेगी। श्वेत वर्ण की फिटकरी लेंगे आप, देशी फिटकरी। कंसारी के यहाँ जाके बोलिए या किसी किराने वाले से बोलिए कि भैया हमको 50 ग्राम देशी फिटकरी दे दीजिए। आप क्या करेंगे, आप फिटकरी लाएंगे बाजार से, उसको ला करके तवे के ऊपर रखिए जिस पे आप रोटी बनाते हैं, या लोहे का कोई सा पात्र जिस पर रखेंगे तो तीव्र अग्नि होना चाहिए लोहे के नीचे। तीव्र अग्नि पर उस लोहे के रख दीजिए। लोहा जब गर्म हो जाए तो उस पर फिटकरी रख दीजिए। फिटकरी को फोड़ लेंगे तो अच्छा है, नहीं फोड़ेंगे तब भी कोई इशू नहीं है, थोड़ा समय का अंतर लगेगा। बिना फोड़ी फिटकरी 5 मिनट में से लेकर के 15 मिनट में पिघलेगी, और जो फोड़ी हुई बारीक पाउडर की हुई फिटकरी है वो 5 मिनट के अंदर पिघल जाएगी ज़्यादा से ज़्यादा। वो फिटकरी फूल करके बिल्कुल लाइट वेट हो जाएगी और ऐसा लगेगा जैसे कोई हमने पॉपकॉर्न नहीं खाते, इस टाइप की लाइट वेट हो जाएगी वो। उसको लेकर के आप ठंडा करके पीस लीजिए, बारीक पाउडर बना लीजिए। बारीक पाउडर जब आप बना लेंगे तो उसको आप क्या करेंगे, आधी चम्मच से 1 चम्मच लेना है मात्रा उसकी, उस पाउडर की लेकर के उससे दुगनी मतलब शहद, मान लीजिए यदि 1 चम्मच पाउडर है तो शहद में आराम से मिक्स हो जाए, 1 चम्मच शहद मिला लीजिए, उसके चाटिए। ऐसे आपको दिन में 1 से 2 बार चाटना है। तो आप देखेंगे कि आपका जो कफ है वो बिल्कुल आसानी से छाती में से या गले में से बिल्कुल पतला होकर के आसानी से बाहर निकलने लगेगा, और आपको श्वास लेने में जो तकलीफ आ रही थी वो तकलीफ दूर होगी। आप बहुत अच्छे से रिलैक्स हो पाएंगे। देखिए, यदि किसी को फीवर भी है और निमोनिया भी है तो उसके लिए हम क्या उपचार करें, ये कफ से संबंधित यही उपचार है। इस फिटकरी का जो फूल आपने बनाया है, जिसको फिटकरी की खील भी बोल देते हैं देशी भाषा में, इस फिटकरी के पाउडर के अंदर आप 30 ग्राम पाउडर लेंगे, उसमें 135 मिलीग्राम, ध्यान रखिए 135 मिलीग्राम अबरक भस्म मिलाइए और उसको बढ़िया घोट करके या किसी चीज़ में बढ़िया मिक्स करके वही 1 से 4 चम्मच, यानी 1 चम्मच सुबह, 1 चम्मच दिन में, एक संध्या समय, एक रात्रि समय शहद से लेना है आपको। निमोनिया के रोगी के लिए सर्वोत्तम है, रामबाण है। उसका फीवर, उसका निमोनिया 4-5 दिन के अंदर कंट्रोल में आ जाएगा। सरल उपचार बता रहा हूँ मैं आपको, ताकि आपको कहीं जाना ना पड़े और आप घर पर इस उपचार को कर लें। इस उपचार के माध्यम से आप अपने कफ को पतला करके निकाल सकते हैं। दूसरा उपचार है, यदि ये सब भी आप नहीं करना चाहते तो किसी उच्चतम आयुर्वेदिक शॉप से आपा मार्क क्षार लाइए, इसको हम बोलते हैं आंधी जाड़े का क्षार। क्योंकि मैंने मेरे जो पिछले वीडियो हैं आपा मार्क का, उसमें बता रखा है सब कुछ, फिर भी बता देता हूँ। उस क्षार को ला करके 1 से 2 चुटकी लेना है मात्र, 1 चम्मच शहद में मिला के चाट लीजिए, सुबह और शाम को चाटिए। तो आपका जो कफ है जमा हुआ, पका हुआ, चाहे कच्चा हो, चाहे किसी प्रकार का कफ जो जमा हुआ है आपका, वो बिल्कुल पतला होकर निकलने लगेगा। बिल्कुल आपको जो असावधानी हो रही थी वो बिल्कुल आराम से कफ निकलने लगेगा और आप बिल्कुल रिलैक्स हो जाएंगे। क्योंकि मैं समझ सकता हूँ कि जो श्वास के मरीज हैं जिनको कच्चा कफ बनता है, चाहे गर्मी हो चाहे सर्दी, बड़ी तकलीफ होती है और वो कफ खींचते रहते हैं मगर कफ बाहर आता नहीं, सोचते हैं बस जल्दी से कफ बाहर आ जाए, हम रिलैक्स हो जाए। तो आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, इन प्रयोगों को करें आप। इसी के साथ दोस्तों, मैं विकास मंगल यूट्यूब चैनल के माध्यम से आपसे बार बार पुनः आग्रह करता हूँ कि कोरोना वायरस जो फैला हुआ है इससे आप लोग बच के रहें, घर पर रहें, आपके परिवार को स्वस्थ रखें, आप स्वस्थ रहें। नमस्कार, धन्यवाद, वंदे मातरम।